हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डुगू फैमिली ब्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, इस टाइम बज रहे हैं दोपहर के 12 और मैं सुबह ही नहा धो के तैयार हो चुकी थी। तैयार तो नहीं हुई, बस पूजा पाठ हो गया था, खाना पीना झाड़ू पोछा बर्तन मेरा सारा काम ख़त्म हो चुका है और अब मैं जा रही हूँ रील्स वीडियो बनाने के लिए। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को ढेर सारा प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए, लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं फ्रेंड्स, मैं अपना ये वाला लुक करती हूँ चेंज और उसके बाद बनाते हैं रील्स वीडियो। तो फ्रेंड्स, आओ आप सब भी मूँगफली खा लो। मैं नीचे से लेके आई हूँ मूँगफली धूप में खाने के लिए और ये देखिए मैं हो चुकी हूँ तैयार ये रील्स बनाने के लिए। तो मैं अब जा रही हूँ रील्स बनाने के लिए। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब चैनल पे जाके रील्स वीडियो को ज़रूर देखिएगा और ढेर सारा लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं बार बार कह रही हूँ। तो मैं तो मूँगफली खा रही हूँ अभी और आके आप सब भी मूँगफली खा लीजिए क्योंकि अब सर्दियाँ ख़त्म होने वाली है। सर्दियों में ही सब मूँगफली खाते हैं, उसके बाद तो कोई खाता ही नहीं मूँगफली, बहुत कम सब, क्योंकि गर्म होती है ना, तो सर्दियों में ही अच्छी लगती है। इस टाइम हमारे यहाँ खूब तगड़ी धूप निकली है, खूब अच्छी धूप है। अब धूप नहीं बर्दाश्त होती है। थोड़ी देर के लिए मैं छत पे बैठी हूँ क्योंकि साइड में बनाऊँगी रील्स, तो जब सारी 2-4 वीडियो हो जाएगी उसके बाद हम सब चले जाएंगे नीचे। तो फ्रेंड्स, मैं रील वीडियो अपनी ख़त्म कर चुकी हूँ, मतलब बना चुकी हूँ और अब मुझे करना है शाम के टाइम का काम। तो झाड़ू मैंने लगा लिया, नीचे का लगाना बाकी। अभी मैं छत पे हूँ तो मैं सोची कपड़े उतार के कपड़े समेट दूँ, उसके बाद फिर ऊपर का काम ख़त्म करने के बाद फिर नीचे चलती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हैं आज के कपड़े जो कि अभी ना हल्के हल्के गीले हैं। ये जीन्स वगैरह ना जल्दी नहीं सूखी, स्वेटर, बाकी सब कपड़े सूख चुके हैं। तो ये देखिए मैंने रख रखे हैं पीछे, मैं अभी आप सबको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये हैं कपड़े, इसमें अंशु डुग्गू और का कपड़ा है ये इतना सिर्फ, बाकी ये देखिए ये सब दीवार पे। नहीं जाना। कहाँ कहाँ नहीं जाना? नहीं जाना तुझे। क्यों नहीं जाना? नहीं डुग्गू, ट्यूशन जाओ। नहीं जाऊंगा। ये देखो ये लड़की है, ये हमेशा पढ़ने के लिए मना करती है, ट्यूशन नहीं जाती है और मुंह देखो कितना गंदा कर रखी है घूम घूम के। स्कूल से जब से आई है तब से खेल रही है और अब इसे ट्यूशन जाने के लिए कह रही हूँ तो रोज़ ड्रामे करती है स्कूल ना जाने। तो फ्रेंड्स, ये देखिए डुगू की बुआ कर रही है कंघी वो जहाँ नौटंकी करती है। तो फ्रेंड्स, मैं अपने ऊपर के कपड़े सब समेट के और गीले हुए थे उसको मैंने तार पे छोड़ दिया कि कल वो सूख जाएंगे, क्या ज़रूरत है उतारो फिर उसको दोबारा तार पे डालो, इसलिए मैंने वहीं छोड़ दिए। बाकी जो सूखे हुए थे वो मैंने समेट के रख दिया अलमारी में, बच्चों का लाके मैंने नीचे रख दिया। और तो मेरे सर में पता नहीं क्यों ना बड़ा दर्द हो रहा है। मैं आ चुकी किचन में, मैंने कहा शाम हो गया, लाओ चाय बनाते हैं, कुछ खाते पीते हैं। तो चाय मैंने बना लिया। तो ये देखिए मैं पी रही हूँ चाय, दिख रहा है? दिख रहा, देखो। और इधर है मूंगफली, तो भुनी हुई मूंगफली है और अच्छा लगता है खाने में। मूंगफली और काला नमक हो, उसके ऊपर से चाय पियो, मुझे अच्छा लगता है, बाकी सबका मुझे पता नहीं। तो आप सब भी आके खा लीजिए और चाय पी लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये छोटा सा ब्लॉग कैसा लगा आप सबको? वीडियो को लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा।